एक घना जंगल था। वहीं एक पीपल का पेड़ था जिस पर रहती थी हजारों मधुमक्खियां। उनका राजा था, राजा भौम भौम, जो बहुत समझदार और बहादुर था। एक दिन जंगल में आया एक खतरनाक शिकारी पक्षी, रेप्टर। उसकी लाल आंखें, तीखे पंजे और नुकीली चोंच ने सबको डरा दिया। रेप्टर ने सोचा, इन मधुमक्खियों का छत्ता तो बढ़िया दावत बनेगा। वो उड़ता हुआ पेड़ के पास पहुंचा, लेकिन मधुमक्खियां डरने वाली नहीं थीं। राजा भौंभौ ने कहा, हम छोटे हैं लेकिन साथ हैं। जैसे ही रेप्टर ने छत्ते पर हमला किया, हजारों मधुमक्खियां एक साथ उस पर टूट पड़ीं। शिकारी पक्षी डर गया, उसे डंक लगते रहे। वो भागता हुआ दूर पहाड़ों के पार चला गया। सीख, एकता ताकत है, चाहे दुश्मन कितना भी बड़ा क्यों न हो।